दो इसके मेहमान हो लाए हैं। हम पहले दो लेके आए थे, आपने देखा था। अब दो लेके आए इसमें डब्बे के अंदर बंद है मेहमान हमारे। ये कर दे बंद। और नहीं है किसे दिखाओ डब्बा दिखाओ जो हमारे मेहमान आए हैं। हमारे ठीक से मेहमान आए हैं दो। पापा ये लाया ये थे हमारे दो मेहमान आए हैं। ये लाए ये काटेंगे तो ऐसे पापा। हेलो दिखा दी। तो भाई इनके दो मेहमान और आ गए हैं, पहले दो थे अभी चार हो गए हैं। एक और तो नहीं है ना? नहीं चार हो गए। हेलो काटेंगे अभी डर रहे हैं अभी ये एक मिल जाएंगे ना।